और मैं हाँ अपन अगला मिशन पर निकल चुके हैं। तो मैं सीजी ब्लॉक सोमो कुमार पटेल इस टाइप से मैं बनाना चाहा था। मैं अपन अगला मिशन में निकल चुके हैं। आए नर और मादा एती ये होते लड़ाई झगड़ा ते नर नर मन पटक के काय करना चाहते। अरे बाप रे पूरा पब्लिक देखा थे मन के रोमांस ला देख के बहुत तलबिल तलबिल। अब मैं अपन अगला मिशन में निकल चुके हैं। कहना क्या चाह रहे हैं भैया आप? आगे चल गए। अब मैं अपन अगला मिशन में निकल चुके हैं। मिशन बहुत खतरनाक हो सकती है। बहुत जंगल सफारी घूमे आए हैं। ये जगह बहुत बड़ नदिया जैसे दिखने वाला क्या बात है सर? हाँ मैं अगला मिशन पर निकल चुके हैं। मोर मिशन बहुत खतरनाक है। यह देखे नवजात शिशुअन भी घूमा थे। वो नवजात शिशुअन एक मिनट दिखाते हैं। शेर लड़का हो सकते है। एक मिनट ये नवजात शिशु है। लेकिन मोर अगला मिशन के लिए निकल इस प्रकार से मोर आज के ब्लॉग समाप्त होते। अगला मिशन के लिए मैं तुम्हें बताऊँ। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।